आपण पाहताहात बागला नृत्यात खबर बात महाराष्ट्राची सटाणा हनुमान जयंतीच्या दिवशीच कत्तलीसाठी घेऊन जाणाऱ्या गाय पकडण्यात प्राणी फाउंडेशनच्या गोरक्षकांना यश आले आहे याबाबत सविस्तर वृत्त असे की अनेक दिवसापासून गोमातांची तस्करी या भागातून होत असून अनेक वेळा गोमातांच्या रक्षणासाठी गोरक्षक अनेक वेळा प्रयत्न करत असून देखीलही गोतस्करी कुठेही थांबत नसून हनुमान जयंतीच्या दिवशी ही रात्री तीन वाजेच्या सुमारास प्राणीन फाउंडेशनचे संस्थापक नेहा दीदी पटेल आणि संजय जी काका शर्मा यांच्या टीमने ताराबाद जायखेडाच्या कार्यकर्त्यांनी एक बोलेरो सीटर गाडी क्रमांक एम एच पंधरा बी यन शहाऐंशी एक्याण्णव एक हरणवारी येथे पकडण्यात आली असून यामध्ये एकूण नऊ गाई सापडल्या असून त्यामध्ये दोन लहान वासरू सुद्धा दिसून येत आहेत ही ये गाडी पिंपळनेर जवळील एका शिवगावातून साईराम नामक व्यक्तीने गाडीभरून मालेगाव येथे कत्तलीसाठी पाठवण्यात आल्याचे प्राथमिक समज समजून आले फाउंडेशन यांनी कारवाई करून पोलीस स्टेशन येथे गुन्हा दाखल केला असून त्या गोवंशांना ताराबाद येथील कन्हैया गोशाळा येथे पालन पोषणासाठी पाठवल्या यामध्ये मानद कल्याण अधिकारी दादा माऊली व वैभव मोतीराम बच्चाव रमेश चव्हाण उमेश गुरव महेश भामरे राकेश अहिरे मोहन शेवाडे आदी गोरक्षकांनी आपले कर्तव्य खूप चांगल्या प्रकारे पार पाडले बागलाण वृत्तांतसाठी सचिन सोनवणे जय श्री राम भाइयों आज तारीख चौबीस चार दो हजार चौबीस फाउंडेशन संस्थापक लेडी सिंगम रन दीदी पटेल इनके माध्यम से और गुरुवार संजय जी काका शर्मा इनके आशीर्वाद से ये बोलेरो सीटर गाड़ी प्रानीन फाउंडेशन ताराबाद जायकड़ा के कार्यकर्ताओं को पकड़ने में कामयाबी हासिल हुई है आप देख सकते भाइयों गोवंश बंदी हत्याबंदी का कायदा होते हुए भी सीटर गाड़ी पैसेंजर गाड़ी जिसमें नौ नौ गो माता है ये छोटे छोटे बच्चू हैं ये कत्ल के उद्देश्य से मालेगांव लेके जा रहे थे ये मालेगांव का सबसे बड़ा गो अबुल जिसका ये माल था और उसकी गाड़ी पे राशिद नाम का ड्राइवर था और ये गाड़ी साकरी तालुका में पिंपल नर के बाजू में एक शिव करके ग्राम है जो आदिवासी कोकनी हिंदू बांधो है जो वो उसका नाम में सप्ताह में वो दो तीन गाड़ी खाने के लिए भरता है ऐसे हिंदू पे घृणा आती है या ऐसे मर गए तो अच्छा रहेगा अभी हम प्राणिन फाउंडेशन की तरफ से ये जो आज की जो कार्रवाई की है इसका तो बहुत तरफ से निषेध भी करते हैं आप देख सकते कितने छोटे छोटे बच्चों जो आबुल नाम का कसाई मालेगांव मालेगा का जो के उद्देश्य से मालेगांव लेके 20-25 किलोमीटर इसका पीछा किया हमारे गोरक्षक भाइयों के गाड़ी किसने आंग पे लिया था हमारे गोरक्षक भाई बच गए आज हमारे प्राणी कल्याण अधिकारी तहराबाद के वैभव वो इन्होंने हमको माइी दिया और खुद वो रस्ते पे आके और प्राणिंग फाउंडेशन जायकड़ और ताराबाद और साथ में अभी यहाँ पे हरन और मुल्ले के बच्चे भी आ गए हमको मदद करने के लिए जय श्री राम जय गो माता जय श्री राम जय श्री राम गाड़ी में क्या माता एकदम तो बस कप हां वो ना कटा रहा है हां वो ना एक से ना ये वो सी ये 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 हन के तो आज होवा दे ना चलो ना पुलिस सेंसर पा वही जाने यार 74 फट लग गया होगा तुमने 42 18 चल आज